अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाउ टू चैनल में खुश आमदीद। आज की हमारी जो वीडियो है वो है स्पीकर होम थिएटर के हवाले से। ये डोस मेड इन चाइना का स्पीकर है। ये ऑन नहीं हो रहा, इसकी शायद बैटरी डेड हो गई है, बैटरी ख़राब हो गई। ये 12 वोल्ट एडाप्टर पे चलता है। ब्लूटूथ स्पीकर है और एसडी कार्ड भी लगता है इसमें। तो इसको खोल के चेक कर लेते हैं, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली मज़ीद वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो ये इसके स्क्रू होते हैं यहाँ पे, ये हम इनके स्क्रू खोल लेते हैं। मैं वीडियो को स्किप कर लेता हूँ इसके स्क्रू खोल के। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, ये जो है ना, हमने इसके स्क्रू खोल लिए, ओपन कर लिया है इसको। इसके अंदर ये बैटरी लगी हुई है, ये इसका सर्किट है और 2 ट्विटर है, एक ऊपर स्पीकर लगा हुआ है। तो इसकी बैटरी जो है ना पड़े पड़े डेड हो जाती है, वेयर हाउस में पड़े होते हैं जब तक ये जो है ना सेल नहीं हो जाते, जब तक फिर कस्टमर लेता है, फिर वो रखता है कुछ दिन चला के। तो उससे होता है ये कि इसकी बैटरी डेड हो जाती है। तो बैटरी चेंज करने का सबसे आसान तरीका ये है, ये वाला स्क्रू खोलेंगे हम। और एक ये स्क्रू है। ये हमने इसकी बैटरी निकाल ली। ये इसका कनेक्टर है बैटरी का, ये वाला। इसका ख्याल रखें कि ये जो है ना पॉजिटिव इस तरफ लगा हुआ है, नेगेटिव इस तरफ लगा हुआ है। कभी कभार होते नहीं है कनेक्टर ऐसे कि जो है ना उल्टे लग जाएं, पर फिर भी एहतियात अच्छी चीज़ है। ये हमने इसकी बैटरी निकाल ली है। ये बैटरी के वोल्टेज लिखे हुए हैं इस पर। ये है 2200 mAh और 16.28 और 7.4 वोल्ट की। तो बस ये बैटरी इसकी चेंज होगी तो ओके हो जाएगा। ये बैटरी दूसरी लगा लेते हैं इसमें। ये हम इसमें दूसरी बैटरी लगा लेते हैं, सेम उसी मॉडल के लिए हमने ये कनेक्टर इसका लगाया। पॉजिटिव इधर आ गया, नेगेटिव इस तरफ आ गया। वापस से हम इसका ब्रैकेट फिट करेंगे। बहुत ही अच्छा सिस्टम है ये, साउंड में बहुत ज़बरदस्त है, छोटा भी है, चार्जेबल है, कहीं भी इसको ले जाओ। ये हमने इसके स्क्रू लगा लिए। ये हमने इसको वापस से फिट कर लिया, ओके हो गया। ये ऑन भी हो गया, देख रहे हैं आप। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद अच्छी वीडियो भी हम आपके लिए लाएं। थोड़ा सा हमें सपोर्ट करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। शुक्रिया।